हेलो दोस्तों। पिगरी नहीं तो पिग फार्म एक बहुत ही प्रॉफिटेबल बिजनेस है। लेकिन अगर लोन की बात किया जाए तो आप देखेंगे मोस्ट ऑफ द बैंक में इनके लिए कोई स्कीमेटिक लोन नहीं है। अगर आपको ये लोन लेना है तो वो सब बैंक में जाके नॉर्मल जो एग्रीकल्चर टर्म लोन होता है, नहीं तो नॉर्मल जो एग्रीकल्चर कैस्केडेड है होता है, वही आपको लेना पड़ेगा। लेकिन एक बैंक है जिसमें एक स्पेशली पिगरी के लिए एक लोन प्रेजेंट है, जिसका नाम है कनाडा बैंक, जो पिगरी फार्म के लिए स्पेशली लोन देते हैं। तो दोस्तों आज मैं आपको बताऊंगा कि कैसे आप कनाडा बैंक से पिग फार्म नहीं तो पिगरी के लिए लोन ले सकते हैं। लेकिन शुरू करने से पहले मैं आपसे रिक्वेस्ट करना चाहूंगा कि अगर आप नया है मेरे चैनल पे तो प्लीज सब्सक्राइब माय चैनल। मैं रेगुलर बेसिस पे फाइनेंशियल टॉपिक पे वीडियो अपलोड करता हूं जो आपको डे टू डे फाइनेंशियल डिसीजन लेने में हेल्प करेगा। तो चलिए दोस्तों अब शुरू करते हैं। पिगरी लोन के लिए कनाडा बैंक में अप्रोच करने से पहले आपको कुछ चीज इंश्योर करना पड़ेगा। उसमें पहला जो चीज है वो है लैंड। अगर लैंड आपके नाम पे है तो आप ये इंश्योर कीजिए उसका जो रिकॉर्ड है आपके नाम पे हो। अगर वो नहीं हुआ तो यूजुअली कनाडा बैंक लोन डिक्लाइन कर देता है। और इसके बाद जो लैंड पे आप कर रहे हैं उसके साथ कोई रोड का थोड़ा कनेक्शन होना चाहिए। अगर कोई भी कनेक्शन नहीं रहा तो वो केस में भी कनाडा बैंक ये डिक्लाइन कर देगा। अगर आपके पास लैंड नहीं है तो आप जो लीज लेंगे वो लीज का टर्म एटलीस्ट मोर देन 10 ईयर होना चाहिए। अगर 2-3 साल के लिए आप लीज लेंगे वो लैंड तो बैंक लोन डिक्लाइन कर सकता है, क्योंकि बैंक को ये लगता है कि जब आपका पे फार्म स्टैब्लिश हो जाएगा लैंडलॉर्ड आपको भगा भी सकते हैं। तो इसीलिए मिनिमम 10 साल से ज्यादा लीज लेने की कोशिश कीजिए। दूसरा है कि अगर आप नया फार्म खोलना चाहते हैं तो जो शेड आप बनाएंगे उसका प्रॉपर एस्टीमेट एंड अप्रूव प्लान होना चाहिए। अगर आप पंचायत एरिया से है तो पंचायत का जो इंजीनियर है उसके साथ पास से आप एस्टीमेट एंड प्लान बना लीजिए। और वो जो प्लान आप बनाएंगे वो प्रैक्टिकल होना चाहिए एंड लोकल के साथ सही से मैच होना चाहिए। ठीक है, तो प्लान ठीक से बनाइएगा और उसके साथ साथ एस्टीमेट भी आपको लेना पड़ेगा जो बाद में आप बैंक में सबमिट करेंगे। तीसरा जो चीज है, पिगरी फार्म के लिए बहुत सारे स्टेट में प्रॉपर अप्रूवल लेना पड़ता है, क्योंकि पिगरी फार्म में यूजुअली थोड़ा बहुत पॉल्यूशन होता है। तो इसीलिए कोई कोई स्टेट है जहां से पंचायत से स्पेशल परमिशन लगता है। अगर वो इस टाइप का कोई रूल है तो लोकल एरिया से ये परमिशन आपको लेना पड़ेगा और मोस्ट प्रेफरेबली एक ट्रेड लाइसेंस भी आप उठा लीजिए। इसके बाद दोस्तों जो चीज आपको इंश्योर करना है कि कहां पर आप ये जो पिग आप रेयरिंग कर रहे हैं वो आप सेल करेंगे। अगर आप टाई अप करते हैं तो बहुत ही अच्छा है। तो अगर टाई अप करते हैं तो इससे क्या होगा कि आप रेडीली वो सेल कर पाएंगे। उसके साथ एक एग्रीमेंट बना लीजिए, इससे आपका लोन मिलने का चांस बढ़ जाएगा। अगर टाई अप नहीं है तो आप कहां पर वो सेल करेंगे और वो आपको बैंक को बताना पड़ेगा। बैंक कैटेगोरिकली ये चीज पूछेगा, क्योंकि क्या होता है बहुत सारे इनमें में जेहेतु पीक नॉर्मली मार्केट में हर जगह सेल नहीं होता। ठीक है, कुछ रेस्ट्रिक्शन भी रह जाता है, रिलीजियस रेस्ट्रिक्शन यू कैन से इट। तो इसीलिए बैंक ये पार्ट बहुत ही चेक करता है। तो ये पार्ट अगर आपके पास सही है तो सिंपली आप बैंक के पास जाके पिगरी लोन अप्लाई कर सकते हैं। इस लोन का फीचर में मैं आपको बताना चाहूंगा, मिनिमम एज शुड बी 18 ईयर्स, लेकिन मैक्सिमम एज का कोई स्टिपुलेशन बैंक ने नहीं रखा है। अगर आपका उम्र बहुत ही ज्यादा है अराउंड 70 to 80 तो यूजुअली बैंक लोन डिक्लाइन कर देता है। तो तब अच्छा होगा कि आपका बच्चे के नाम पे भी आप ये लोन लीजिए, लेकिन कोई मैक्सिमम एज का कोई स्टिपुलेशन ये लोन पे नहीं है। दूसरा है कि आप एज ए इंडिविजुअल ले सकते हैं, एज ए प्रोप्राइटरी फार्म हिसाब से ले सकते हैं, आप पार्टनरशिप हिसाब से ले सकते हैं। कोई भी एंटिटी ये लोन ले सकता है, लेकिन आपका एग्रीकल्चर बैकग्राउंड होना थोड़ा जरूरी है, क्योंकि अगर आप एकदम एग्रीकल्चर बैकग्राउंड नहीं हुआ तो अगर कमर्शियल पर्पस में ये लोन ले रहे हैं तो टोटल ये एसएमई लोन हो जाएगा। लेकिन ये जो प्रोडक्ट है ये एग्रीकल्चर प्रोडक्ट है, तो इसीलिए थोड़ा एग्रीकल्चर बैकग्राउंड बैंक मांगता है। दोस्तों मार्जिन में अगर 1 लाख तक लोन अमाउंट है तो आपको कोई मार्जिन देने की जरूरत नहीं है। आपका जितना भी प्रोजेक्ट कॉस्ट होगा बैंक दे देगा। लेकिन अगर 1 लाख के ऊपर लोन हुआ तो 15 से 25% मार्जिन बैंक मांगेगा। ये जो 15 से 25% वैरी करता है ये प्रोमोटर का प्रोफाइल के ऊपर डिपेंड करता है। तो आप अगर अप्लाई कर रहे हैं तो बेटर होगा आप ब्रांच मैनेजर से नेगोशिएट कर सकते हैं कि मुझे जितना कम से कम मार्जिन चाहिए, क्योंकि 15 से 25% ये
सैंक्शनिंग जो ऑफिसर है वो डिसाइड करता है कि क्या होगा। सिक्योरिटी में अगर 1 लाख तक लोन है तो कोई भी सिक्योरिटी नहीं है, जो स्टॉक रहेगा उसका हाइपोथेकेशन रहेगा। लेकिन 1 लाख के ऊपर अगर लोन हुआ तो आपको कोई भी मॉर्गेज सिक्योरिटी देना पड़ेगा। और मॉर्गेज शुड बी अ लैंडेड प्रॉपर्टी, तो आपका अगर घर है तो वो घर आप सिक्योरिटी रख सकते हैं। अगर आपके पास घर नहीं है तो आपका रिलेटिव, दोस्त, नहीं तो जो जिसके पास घर है उसके साथ पार्टनरशिप बना के आप ये लोन अप्लाई कर सकते हैं और वो घर को आप एज ए मॉर्गेज बैंक के पास रख सकते हैं। रीपेमेंट में 2 कंडीशन है। अगर आप लोन ले रहे हैं पिगरी फार्म का शेड बनाने के लिए और उसका बच्चे जो होगा वो बच्चे को सेल करके आप प्रॉफिट कमाना चाहते हैं, क्योंकि 2 तरह का बिजनेस मॉडल होता है। एक में है कि जस्ट नॉर्मल जो बच्चा है जिसको पिगलेट भी कहा जाता है, वो से बच्चे को आप ब्रीडिंग करवाएंगे और उसको सेल कर देंगे, ये एक मॉडल है। दूसरा है कि मार्केट से आप वो बच्चा खरीदेंगे और उसको बड़ा करके आप फिर से सेल करेंगे। ये 2 मॉडल होता है। अगर पहला मॉडल है इसे बच्चे को आप सेल करेंगे तो इसमें आपको 4 से 5 साल टाइम मिलेगा रिपेमेंट के लिए और आपको साल में 1 बार रिपेमेंट करना है। और उसके साथ साथ पहला 12 महीने आपको एज ए मोनेटोरियम टाइम मिलेगा, तो उस टाइम में आपको कोई भी पैसा देने की जरूरत नहीं है। लेकिन अगर आप मार्केट से बच्चे खरीद के बड़ा करके सेल कर रहे हैं तो आपको विद इन 1 ईयर ये लोन शोध करना है। इसके मतलब ये हुआ कि अगर सपोज आप जनवरी में मार्केट से बच्चा खरीद रहे हैं और वो बच्चे खरीदने के लिए और उसका खाना ये सब के लिए आपने लोन लिया है बैंक से, तो नेक्स्ट जनवरी तक आपको ये बच्चे बड़ा करके सेल करके बैंक को रिपेमेंट कर देना है और फिर से आप लोन ले सकते हैं। ये काइंड ऑफ कैस्केडेड टाइप का लोन हो जाएगा और ये आप साल में एक बार करके सेल करके रोलिंग कर सकते हैं। तो दोस्तों लोन 2 टाइप का हुआ। एक है टर्म लोन जो सेट कंस्ट्रक्शन के लिए आपको मिलेगा, जो 4-5 साल टाइम मिलेगा शोध करने में, और एक है वर्किंग कैपिटल जो 1 साल में, जैसे कि बच्चे मार्केट से खरीद के सेल करना, उसको वर्किंग कैपिटल लोन दिया जाएगा और 1 साल में रिपेमेंट करके उसको रोलिंग करना है। लोन का मिनिमम मैक्सिमम कुछ नहीं है, ये नीड बेस्ड होगा, तो ये एक अच्छा चीज है। बहुत सारे बैंक करते हैं कि इतना मैक्सिमम है उसके ज्यादा आप नहीं ले सकते, लेकिन इसमें इस टाइप का कोई रेस्ट्रिक्शन नहीं है। तो अगर आप ये लोन लेना चाहते हैं तो आपको कनाडा बैंक में अप्रोच करना है। वो आपको एक एप्लीकेशन फॉर्म देगा और आपको जो बेसिक डॉक्यूमेंट उसमें सबमिट करना है वो है कि आधार कार्ड, पैन कार्ड और फोटो एज ए केवाईसी। ठीक है, आप जो अगर आप सेट बना रहे हैं तो उसके लिए जो एस्टीमेट है और अप्रूव प्लान है वो भी आपको सबमिट करना पड़ेगा। और इसके साथ साथ आप जो प्रोजेक्ट, अगर नया प्रोजेक्ट हुआ तो एक छोटा मोटा प्रोजेक्ट रिपोर्ट बना के भी आपको सबमिट करना है। ये प्रोजेक्ट रिपोर्ट सुन के बहुत सारे लोग डर जाते हैं दोस्तों, इसमें मैं आपको बताना चाहूंगा सिंपली कुछ चीज प्रोजेक्ट रिपोर्ट में लिखिए कि आप कौन है, आप क्यों ये बिजनेस करना चाहते हैं, उसमें खर्चा क्या है, सेट बनाने का जो खर्चा जो एस्टीमेट में है वही कॉपी करके इसमें पेस्ट कर दीजिए। मार्केट से जो पिकलेट जो बच्चे खरीदेंगे उनका क्या कॉस्टिंग होगा वो भी सिंपली लिख दीजिए, टोटल कर दीजिए, एज सिंपल एज दैट। ठीक है, तो ये प्रोजेक्ट रिपोर्ट दे दीजिए। और अगर 1 लाख से ऊपर लोन हो रहा है तो आपको सिक्योरिटी देना है। तो सिक्योरिटी के लिए जो लैंडेड प्रॉपर्टी आप दे रहे हैं उनका डीड का रिकॉर्ड, डीड का जो कॉपी, उसके साथ साथ लिंक डीड, उसका म्यूटेशन का कॉपी, उसका लेटेस्ट जो टैक्स, म्यूनिसिपैलिटी नहीं तो पंचायत टैक्स जो यहाँ पर भी है, और उनका अगर वो कन्वर्शन हुआ है एग्रीकल्चर लैंड से तो कन्वर्शन सर्टिफिकेट भी बैंक में सबमिट करना है। तो अगर 1 लाख के ऊपर लोन हुआ तो बैंक उसका सर्चिंग और वैल्यूएशन करवाएगा। सर्चिंग वैल्यूएशन का पेमेंट आपको करना है, तो बैंक यूजुअली आपसे वो पेमेंट चेक से ले लेता है। और सर्चिंग वैल्यूएशन में अगर सही निकला तो बैंक जो नेक्स्ट जो काम करेगा कि आपके पास एक इंस्पेक्शन जाएगा। इसमें दोस्तों पिगरी फार्म के लिए फिर से मैं रिपीट करता हूँ, लोकल अथॉरिटी का परमिशन एक बड़ा चीज होता है, क्योंकि बहुत सारे जगह पे परमिशन के लिए थोड़ा डिफिकल्टी आता है, तो वो आप लेके रखिए। और रोड का कनेक्टिविटी जो मैंने पहले बताया ये आप ठीक से रखिए, क्योंकि और बैंक ऑफिसर ये चीज देखना चाहते हैं। ठीक है, अगर वो सेटिस्फाई हुआ तो ये लोन आपको सैंक्शन कर देगा। और कंस्ट्रक्शन के लिए यूजुअली अगर जब आप बिल सबमिट करेंगे तो बैंक आपको फाइनेंस करता है, नहीं तो एक चिट्ठी आप दे दीजिए कि मैं इतने दिन में बिल सबमिट कर दूंगा, तो मुझे वो जो टर्म लोन पोर्शन है जो आपको 4-5 साल में शोध करना है वो पोर्शन बैंक आपको फाइनेंस कर देगा। दोस्तों ये लोन हो जाने के बाद, ठीक है, ये नेक्स्ट जो स्टेप है, बहुत सारे लोग क्या करते हैं लोन हो जाने के बाद भूल भी जाते हैं,
तो इससे आपको उसका बहुत सारे लॉस होता है। लोन हो जाने के बाद आप बैंकर को बोलिए कि प्लीज मेरे जो नाबार्ड का सब्सिडी है, जो नॉर्मल के लिए 25% होता है और SC ST के लिए SC ST एंड BPL के लिए 33.33% होता है, वो उसके लिए आप क्लेम कीजिए। अगर आप ये प्रपोजल कोई डिस्ट्रिक्ट अथॉरिटी के थ्रू से फॉरवर्ड किए हैं तो मेक श्योर कि उनको आप इन्फॉर्म कीजिए कि मेरा लोन सैंक्शन हो गया है, तो प्लीज सब्सिडी के लिए आप प्रोसीड कीजिए। और बैंकर को भी बोलिए कि प्लीज आप जो फॉर्मेलिटी है, कुछ फॉर्म होता है नाबार्ड का सब्सिडी का, और एक बैंक चिट्ठी भेजता है विद सैंक्शन लेटर कि मैंने सैंक्शन किया है, वो सब्सिडी मुझे दीजिए। नाबार्ड बैक एंड सब्सिडी भेजता है बैंक को, जो वो सब्सिडी एज ए फिक्स डिपॉजिट बैंक रख देता है, क्योंकि ये बैक एंडेड होता है। तो आप जब लोन शोध करेंगे, नहीं तो आप तभी ये सब्सिडी आपको मिलेगा। और सेकेंड ऑप्शन ये है कि आप बैंकर को रिक्वेस्ट कर सकते हैं कि वो जो सब्सिडी पोर्शन है वो आपके लोन में क्रेडिट कर देने को। इससे क्या होगा कि आपका जो लायबिलिटी है वो घट जाएगा। तो दोस्तों, होप आज जो मैंने इंफॉर्मेशन दिया ये पिग फार्म के बारे में, ये आपको हेल्प करेगा। अगर आप पिगरी बनाना चाहते हैं, अगर और कुछ आप जानना चाहते हैं तो प्लीज कमेंट में लिखिए। अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा तो लाइक कीजिए, दोस्तों के साथ फेसबुक एंड व्हाट्सएप में शेयर कीजिए। और अगर आप नया है मेरे चैनल पे तो प्लीज सब्सक्राइब माय चैनल। थैंक यू एंड बाय बाय।